दोस्तों, क्या आप जानते हैं हम जो छींकते हैं उसकी स्पीड कितनी होती है, या फिर बकरी अपने पीछे रखी वस्तुओं को कैसे देख लेती है, या फिर हाथियों की सूंघने की क्षमता कितनी होती है। इस तरह के विज्ञान से जुड़े कई सारे फैक्ट्स मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है कि बकरियां अपने पीछे भी देख सकती है? इसके पीछे देखने का कारण है कि इन बकरियों के आंखों का प्यूपल्स रेक्टेंगुलर शेप का होता है। पहले हम समझते हैं कि यह प्यूपल्स क्या है। प्यूपल्स एक काला छिद्र है जो हमारे आंखों के बीच में होता है। ये प्रकाश के किरणों को आंखों में प्रवेश कराती है, और ये काला इसलिए होता है क्योंकि प्रवेश किए हुए सारे किरण हमारे आंखों के अंदर मौजूद टिश्यूज इसे एब्जॉर्ब कर लेती है। क्योंकि बकरियों का प्यूपल्स का साइज रेक्टेंगुलर शेप का होता है, इस कारण से उसके आंखों में पीछे वाली वस्तुओं के प्रकाश भी आ जाते हैं। इस कारण से वे अपने पीछे भी देख लेते हैं। फैक्ट नंबर 2, हाथी तो एक विशाल जानवर होता ही है, परंतु इसके सूंघने की क्षमता भी काफ़ी ज़्यादा विशालकाय होती है। वह पानी को करीबन 12 माइल्स से ही सूंघ लेते हैं। 12 माइल्स यानी 19.312 किलोमीटर्स। फैक्ट नंबर 3, आपको पता है हमारे शरीर में इतना कार्बन उपस्थित है कि हम इससे कुल 900 पेंसिल्स बना सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, आपने सी हॉर्स का नाम तो सुना ही होगा। ये एक पानी का जीव है। हमें लगता होगा कि ये घोड़ों की तरह तेज दौड़ता होगा, परंतु ऐसा नहीं है। ये सबसे स्लो चलती है। इसकी रफ्तार को अगर हम बताएं तो ये 0.01 माइल्स पर आवर की रफ्तार से चलती है, यानी वह 1 घंटे में सिर्फ 16 मीटर ही चलती है। फैक्ट नंबर 5, क्या आपको पता है हमारे हाथों के उंगलियों का छाप हर इंसानों में अलग अलग होता है। वैसे ही हमारे पैरों के उंगलियों का छाप भी हर इंसानों में अलग अलग होता है। फैक्ट नंबर 6, कॉकरोच का ब्रीदिंग पावर भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होती है, क्योंकि यह पानी में करीब 40 मिनटों तक अपने सांसों को रोक सकती है। फैक्ट नंबर 7, क्या आपको पता है हमारे छींक की रफ्तार क्या होती है? हमारे छींक की रफ्तार करीब 100 माइल्स पर आवर तक पहुंच जाती है। अगर इसे हम किलोमीटर में बताएं तो वह 160 किलोमीटर पर आवर होती है। फैक्ट नंबर 8, हम कभी भी अपने आंखें खुली रखकर छींक नहीं सकते। इसका कारण समझने से पहले हम समझते हैं कि हमें छींक क्यों आती है। जब कोई भी स्मॉल पार्टिकल्स जैसे पॉलन या फिर धूल हमारे नाकों में जाता है और वो नाकों के नेजल म्यूकोसा को छूती है, तब हमें इरिटेशन फील होती है, और जिसके कारण ये ट्रिगेमिनल नर्व को ट्रिगर करती है, और ये नर्व हमारे दिमाग के निचले वाले भाग मेडुला को सिग्नल भेजती है, जिसके कारण हमारा चेस्ट फूल जाता है और फेफड़ों में हवा भरने लगती है, और उसके बाद हमें छींक आती है। और हमारे आंखें इसलिए बंद हो जाती है क्योंकि हमारे छींक के द्वारा निकले जर्म्स हमारे आंखों में ना चला जाए, और ये सारी प्रक्रिया ऑटोमेटिक होती है जिसे हम कंट्रोल नहीं कर सकते। फैक्ट नंबर 9, हमारे शरीर में आधे से ज़्यादा तो सिर्फ पानी ही होता है। अगर हम एक वयस्क मनुष्य की बात करें तो उसके शरीर में करीबन 70% भाग पानी ही होता है। फैक्ट नंबर 10, यह फैक्ट आपको चौंका जरूर देगी। जो हम केले खाते हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं। जानते हैं कैसे? केले में पोटासियम पाया जाता है, और क्योंकि पोटासियम डिके होता है तो वो केलों को थोड़ा रेडियो एक्टिव बना देता है। परंतु घबराने की कोई बात नहीं है, इसका प्रभाव ज़्यादा नहीं होता है, और ये रेडिएशन पॉइजनस तब बन जाता है जब हम करीबन 10 मिलियन केले एक बार में ही खा लें, और इसे हम कभी पूरे अपने जीवन में भी संभव नहीं कर सकते। और अब आपके लिए एक बोनस फैक्ट, आपको पता है ऑक्सीजन में कलर होता है, परंतु ये हमें दिखाई क्यों नहीं देता? इसका जवाब है कि जब ये गैस में होता है तब इसका कोई कलर नहीं होता है, परंतु जब ये लिक्विड या सॉलिड फॉर्म में आ जाता है तब इसका कलर हम आसानी से देख सकते हैं। इसका कलर होता है पेल ब्लू। तो बस इसी फैक्ट के साथ आज का सफ़र यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर ज़रूर कर लें, ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोज़ आपके पास सबसे पहले पहुँच पाए। धन्यवाद।